वो हाजी इब्राहिम साहब होते थे अल्लाह बख्शे हमारे ये पाकोला वाले जो मुतवली थे मस्जिद के तो हजरत ने कहा कि एक दफ़ा मैं उनके घर गया हजरत का मामूल उनके घर पर जाने का हरगज नहीं था क्या वो बड़े परेशान हो गए कि मौलाना क्यों मेरे घर आ गए खैरियत तो है सब ठीक तो हजरत उनके पास गए उन्होंने कहा मौलाना आप तो आ गए खैरियत तो है तो हज़रत ने उनको कहा कि जी बिल्कुल खैरियत है मैं आपसे पूछने ये आया हूँ कि मस्जिद में हमारी गाड़ियाँ आती हैं के बाद अपनी गाड़ी थी वो तो मेरी गाड़ी आती है तो हम मस्जिद में पार्क करते हैं और उसको मस्जिद के पानी से धोते हैं तो मुझे ये ख्याल आया कि ये मस्जिद का पानी जो है ये तो आप मुतवली हैं आपकी इजाज़त के बगैर में इस्तेमाल कर रहा हूँ तो आप इजाज़त दें तो ये हम गाड़ियाँ धोएँ वरना ना धोएँ आज कोई इमाम ऐसा ख़्याल करता है ये तो हज़रत ने मुझे यूँ बताया ना उसके आगे जो मेरे साथ भी हुआ हमने जब वहाँ खानका का वो शुरू किया तो मस्जिद का ही कमरा था पीछे और वो उसका मकसद यही था कि मदरसा और इसी के लिए वो कमरा था मगर मैंने हज़रत से अर्ज किया था हज़रत यहाँ खानका के लिए कि कमरा इस्तेमाल शुरू करें तो हज़रत ने पहले मुझे कहा कि जाओ हाजी इब्राहिम साहब से पूछो अगर वो इजाज़त दें तो अच्छा वो वो बेचारे तो बहुत मुझसे भी बहुत मोहब्बत करते थे उन्होंने कहा अच्छा है, ये तो दिन के काम के लिए इस्तेमाल होगा अच्छा जी वो हो गया फिर वहाँ हमने तरतीब रखी कि सुबह हजरत का दर्श होता था मैंने हजरत कहा हज़रत यहाँ नाश्ते का भी बंदोबस्त कर लेते हैं चाय बना लेंगे और यहाँ अपना तो हज़रत ने कहा ये चाय तो बाद में बनेगी चाहो पहले पूछो ये मस्जिद की गैस है ये मस्जिद के लिए इस्तेमाल नहीं है खानका के लिए जाओ पूछो कि हम खान के लिए ये चाय बनाते हैं आपकी इजाज़त है मैं फिर गया तो उन्होंने कहा यार ये को पूछने की बात है बिल्कुल इजाज़त है अच्छा बाद में वहाँ हमें एक फ्रिज की ज़रूरत पड़ गई तो मैंने कहा हजरत मैं आप इजाज़त दें एक फ्रिज रखूँ यार फ्रिज तो अब फ्रिज तो मैंने लेके देना था मतलब बाहर लाना था हज़रत ने कहा भाई बिजली जो है वह मस्जिद के उससे आएगी तो आप पहले उनसे पूछें अब ये एहतियात आज होती है आप बताइए इस दर्जे एहतियात तो मैंने खैर बहरहाल पूछा उन्होंने बेचारों ने खुशी खुशी मस्जिद का वो जी बिल्कुल आप जो है वो बिल्कुल इजाज़त है आप कीजिए तो ये देखिए ये होता ना ग्रे एरिया से भी बचना ये तकवे की बातें हैं ना आज हम समझते हैं कि फतवे पे अमल करना मुश्किल है ये ऐसी हस्तियाँ हैं जो तकवे पर अमल करती थीं